हेलो माय यूट्यूब फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो अभी जस्ट मौसम अभी बहुत अच्छा हो रहा है, यहाँ पे अभी जस्ट बारिश हुई है। जैसा कि देख रहे हैं आप, सुबह भी हुई थी और अभी भी हुई है बारिश। तो मैं आपसे आज का जो मेरा सॉरी आज का जो मेरा वीडियो है वो आप लोगों ने देखा बिल्कुल जो है, मतलब मैं पहले बोल रही हूँ, वीडियो बाद में मैं अपलोड करूँगी। तो आप लोग वीडियो को स्किप मत करिएगा पहले तो। और जो मेरे चैनल पर नया आते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो मेरा आज का जो वीडियो है वो बिल्कुल नेचुरल जो वॉइस होती है, कोई उसमें एडिटिंग नहीं है, कोई वॉइस ओवर नहीं है। जैसा मैंने वीडियो शूट किया है, जैसा कि हम रूटीन होता है डेली का, जैसा भी होता है घर में, मैंने उसको कुछ कटवट नहीं किया है, ना एडिटिंग करी है। बस बिल्कुल ओरिजिनल जो वॉइस होती है उसी में मैंने वीडियो अपलोड किया है। तो मेरा आज का वीडियो आप लोग ज़रूर देखिएगा और मुझे अच्छे से सपोर्ट करिएगा। जैसे आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं वैसे सपोर्ट मुझे करते रहिए। तो अभी शाम के बज रहे, मैं थोड़ी सी बैठ लेती हूँ फिर बात करती हूँ आपसे। ओफ क्योंकि बारिश के बाद थोड़ा सा मौसम हो रहा है गर्मी गर्मी जैसा। तो मैंने सोचा और कल कल मैं आपको कहीं लेकर चलूँगी, तो कल के वीडियो का भी वेट करिएगा आप लोग। कहीं कहीं मैं जाऊँगी तो आपको भी लेकर चलूँगी वहाँ पे, बहुत काफ़ी टाइम के बाद जाऊँगी मैं। तो अभी मम्मी गए हैं सब्जी लेने और बाबू की अभी क्लास ख़त्म हुई है और उसकी फिर 6 बजे से क्लास है। तो मैंने सोचा थोड़ा सा अपना वीडियो का काम कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है वीडियो की वजह से, क्योंकि मेरा एक ही फ़ोन है और इस फ़ोन से बाबू की क्लास भी करनी है बाबू को, और मुझे अपना वीडियो भी बनाना है, शूट भी करना है, अपलोड भी करना है। तो बहुत हज़ारों काम होते हैं वीडियो के, और एक फ़ोन और इतने सारे काम, बट मैं मैनेज कर रही हूँ जैसे तैसे करके। तो चलिए मैं वीडियो को आप लोग एंजॉय करिए। और बहुत छोटा सा वीडियो है, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, तो प्लीज़ इसमें तो अच्छा सा वॉच टाइम मिलना ही चाहिए, है ना। क्योंकि मैं इसमें आप लोगों का नहीं ले रही हूँ 8 मिनट 10 मिनट नहीं है, छोटा सा वीडियो है। नहीं बोला था ना मौसी क्या कि आधा 1-1.5 दिन के काम है। कल ही घर का था। कल भी घर के काम है। छोटे वाले सबको हवा दे देता है, वो दूसरा पंखा क्या। हम समुद्र में चल रहे हैं फ्रेंड्स, देखिए अंशु छिटो छिटो नहीं। फ्रेंड्स हम समुद्र में चल रहे हैं, देखिए हम कितने बड़े हो गए। हम इतने बड़े हो गए, हमारा घर भी बड़ा हो गया और हम भी चल रहे हैं समुद्र में। ए, ए, ए। एक किलो से कम का मिल जाएगा ना, 700 ग्राम। अच्छी बड़ा लगता है कि खट्टा खट्टा लेने वही फटका मिलेगा ना, फटका मिल जाता है काल का। तो कितना देना तो इसको सबको के बेटा वाला आवेगा, लेकिन दो छोटा है तो दो छोटा है 1.25 किलो वाला है तो क्या ले लो।
के बच्चे। गुबारी। मुबारी है। हाँ है ये। मैं छू कर देख। निकालो तो सब। मैं छूंगा। ये हाँ हाँ निकालो। मैं निकालूंगा। हाँ। सरफ लगा सरफ। ये मेरे क्या पाँच बजे हाँ तो अच्छा अच्छा थोड़े आओ बनिया कलियो ना ले बन अंशु चूल्हा में ऊपरे है मछली छूने चूल्हा तो है ना। मछली को मछली छूने दो ना कोई। उससे होता है। हाँ ये हाथ नहीं पिछलेगा। भटाक से उड़ गया, लाइट को नहीं आएगा चाहते। ये पलटी चलना नहीं।